भैया आगे बढ़े, जैसे ही भगवान अर्जुन आगे, एक घोड़ा आहा बड़ा ही सुंदर चरो पिवस और नाच कर रहा, नृत्य कर रहा। जैसे ही अर्जुन की नजर गई तो कहने लगा अर्जुन, महाराज वो स्वामी देखो कितना सुंदर बढ़िया घोड़ा है। भगवान कह रहे बेटा यही तो त्यो कछु सब कछु करेगो। हाँ भगवान बोले अर्जुन ये घोड़ा तुम्हें पसंद है, लोगे? बोले के ले लेंगे, अच्छा हुआ तो चलो इसका मोल भाव देखते हैं, पूछते हैं कैसा है घोड़ा। आज भगवान कृष्ण कन्हैया और अर्जुन दोनों पहुंच गए घोड़ा के पास और क्या कह रहे व्यापारी थे, बोले ए भैया इस घोड़े का क्या मोल है? व्यापारी को कहा जवाब आयो, व्यापारी कहे ने लगाए जी अपना घोड़ा खोल दी। भैया जनपाल जी व्यापारी कह रहो हे स्वामी तुमते मोल भाव में कहा बताओ। भगवान ने इशारा करो तुमते मतलब उन्होंने खाओ अर्जुन हो जा। तो व्यापारी कह रहा महाराज सुनो, करी के सवारी पर कियो रे ये जी तब बतलाऊ लड़ी। व्यापारी कह रहे हो कि पहले ऐसा कर लो तुम जाए परख लो चला के उड़ा के, अगर खरीद के ले गए हो फिर तुमने बताई कि घोड़ा उड़ा तुम्हारे और सही ना तो तुम्हें वापस नहीं करूंगा। भगवान बोले अर्जुन व्यापारी बात तो सही कह रहे हो, तू ऐसा कर जाए देख ले कैसो घोड़ा पसंद हो तो ले चलेंगे। कह लो ला अर्जुन के ये मन में धनुष विद्या में तुम्हें सबते आगे है, तू अगर घोड़ा जी मिलेगो मोए तो तेग में सबते आगे और भेजाऊंगा। चलो लाओ मुझे रास पकड़ा दो। जैसे ही रास पकड़ी तो का वो भैया अर्जुन कूद के भयोरी सवार। भैया जन साहब जी अर्जुन कूद के भयोरी सवार, ये बछीड़ा उड़ी गो अर्जुन कूद के भयोरी सवार, बछीड़ा उड़ी गो अंबर तू। जैसे ही अर्जुन ने रास पकड़ी ऊपर अकेले पैर रखो चढ़वे सवार भयो सोई तो पछेड़ा आकाश अकेले उड़ के कहा उड़ गया अर्जुन को लेके। ओ हे भैया घोड़ा उड़ी गो आसमान में अर्जुन रो घबराई है। भैया हरियो घोड़ा कबूतर की तरह उड़े रहो है। घोड़ा उड़े गो आसमान को अर्जुन रो घबराई है, कबू भाग चले धरती पे कुआ की नैना खाई है। ना कुआ देख रहा घोड़ा ना खाई ने उड़ो तो बहुत चलो जा रहे ऊपर को नीचे अर्जुन घोड़ा ने लगो भैया जी घोड़ा कटूना जी तुम काल दी रो मुझे बनो जिना छोड़े गो मुझे आज। हाँ घोड़ा अब एक घोड़ा उड़ी अंबर में जावे, घोड़ा उड़ी अंबर में जावे जैसे कला कबूतर खावे। जैसे कला कबूतर खाता इस तरीका से घोड़ा उड़ता
गया हुआ चला जाए गला खराया काटने। और घोड़ा ने कहा करो भैया, ओहो घोड़ा घुसा था स्वर्ग में बादर भारे बछेड़ा उड़ी गयो अंबर में। अरे तुम्हें कूद के भयोरिया सवार बछेड़ा उड़ी गयो अंबर में। भैया जैन साहब जी, घोड़ा अर्जुन को कहां लेके गया स्वर्ग में, स्वर्ग में घुस गो। अब तो अर्जुन घोड़ा ने लगो भैया जित के सो घोड़ा हुए जिमे कहां फंस गो आज और नहीं ताप मात चलो जाए भैया जैसे हरिओम भैया ढोलक मार रही है। अब कहां जाता है भैया ए दो पर्वत की एक कुओं में घोड़ा घुस गयो बलधारी। अर्जुन को लेकर के घोड़ा पर्वत की एक कुओं में घुस गयो अंदर। अरे दो पर्वत की एक कुओं में घोड़ा घुस गयो बलधारी। इतमे पर्वत उतमे पर्वत नीचे अंधकार भारी। दो पर्वत की खो में अर्जुन को लेकर के घोड़ा घुस गया। इधर में पर्वत उधर में पर्वत और नीचे देखो तो हजार हाथ की खाई। सोचन लगो के उतर सकत ना अगर कहीं पहाड़ से टकराएगो तो हाय हाय हड्डी हड्डी हालत हो जाएगी। ओए जरा जरा घोड़ा घुस तो ही जावे। अरे जुना घोड़ा घुस तो ही जावे पर्वत दोनों सिमट तो जावे। अर्जुन अंदर गयो घोड़ा जैसे ही दोनों इत को पर्वत उधर को पर्वत दो सिमटन लगे। अर्जुन तो चल लगो भैया दो पर्वत सिमट तो वही चले आ रहे हैं और जाकी भिटी में आएगो तो मैं अब ना बच रहो। अर्जुन ने कहा करो घोड़ा तो छोड़ दे रात तो। ओहो यार अर्जुन लटको रे पकड़ के जावा की दार बछेड़ा उड़ी गयो अंबर में। अर्जुन कूद के भयोरिया सवार बछेड़ा उड़ी गयो अंबर में। आज मेरे भैया अर्जुन ने रास छोड़ करके पहाड़ों के बीच में एक डाव की डार देखी वही पकड़ बैठो और घोड़ा छोड़ दो घोड़ा उड़ के भाग जाता है। अर्जुन लटकता रह जाता है डाव की डार से भौका भैया। हे दो पहाड़न के बीच भैया हियो ए दो पहाड़न के बीच तुम्हारा सोयर जुन लटके। ए दो पहाड़न के बीच तुम्हारा सोयर जुन लटके। ये तरह तरह कांपे दे प्राण जाकी धपरई भटके। भैया दो पहाड़ों के बीच में अर्जुन तुमरा सो लटक रहो भैया। अर्जुन घबराने लगा हे भगवान हे मुरलिया वारे हे कृष्ण कन्हैया
जिकरा पहुंचाए दो मोई यहां से नाय में बच के जा रहो। अरे रोई रयो अर्जुन बलधारी ऊपर दी के स्वर्ग के लिए अंधकार भारी ए ऊपर दी के स्वर्ग के लिए अंधकार भारी देखो कितना वीर था गांडीवधारी अर्जुन, लेकिन भगवान को अभिमान घटाना था, नर बढ़ाया नारी इसका ज्ञाता कराना था। जो इंसान नहीं मानता है किसी बात को वो कहा है कभी लोगों ने आ दिए छोड़ संपत्ति कुंधावे जो उनमें से एक नहीं पावे। और क्या करता है कल्याण भैया अर्जुन रो रहा है। अरे धीरता औरते भागिए अर्जुन तो वैसे ही परेशान लटक रहो को निकाल रहे बाबा कैसे निकालू, लेकिन विपत्ति में भी बताव से आवते भैया का हो तब तक। ये धीरता औरते भागिए एका गई तू खरिया तू कतर न लागी एक गई तू खरिया तू कतर न लागी। अर्जुन लटक रहा है दाव की डारे पकड़ के कबज टूट गई तब में हाल में होना हड्डी को सुरम हाल बन जाए तब तक एक चौखरी आएगी चौखरिया। अरे चौखरी तो आप लोग जानते ही है लेकिन अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग भाषा से बोला जाता है। कहीं चौखरी कहते हैं कहीं चौखरिया कहते हैं तो मूछ भी कहते हैं। आज चौखरी आकर के बाद डाल की डारे कतरन लगी। ओहो अर्जुन देखो मत जाऊ वो साइकिल खाए फिर रही हो। अरे मैं तो मरवे के लिए वैसे ही आप लटक हूँ तू कहाँ पे हथियारी भरी आई बात जा ये मान जा तू बात ना मान जा। अरे बेर कब को लेना देना ओ चुखरिया मेरो तेरो कब को बेरे हैं कोई बात ना मान जा ये चुखरिया मर जाऊंगा तेरी कसम मर जाऊंगा मैं यहाँ से गिर जाऊंगा। ये बेर कब को लेना देना एक कट कट काटे डाल तो करी मटकाए रही नैना। चोखरिया डाव की डार में एक दांत जमाए देते हो वहां के मटकाए रही है ढेरे ढेरे मटकाए रही। अर्जुन रो रहा मान जा ये मान जा चोखरिया मान जा मर जाऊंगा मैं। आए के पैर ने खो भी तो पटके दो पालने के भी तो तुम्हारा तो यारा जुन लटके। आज मेरे भैया लेकिन चुखरिया वो तो माया रूपी हती भगवान की लीला हती वो काय के लिए जाते और एक और दांत जमाए देते कटक ही करते चकरिया तेरी सुई वक्त नहीं कराई गई है जी अब की तेरे दांत जमाए दो सफाज कट के अलग चली जाएगी संग मेरी तो आए जाके। अब तो भगवान को याद कर रहो का कह रहो अर्जुन श्री द्वारिका माँ कभी चढ़ रहो आज तेरो जुड़ा लाई खुआ के पीछे छोड़ी गाओ पेरी वो घोड़ा। आए मोती
मेरे सिर पे डोली। स्वामी एक प्रगट सुंदरी भैया नारे हाथी ऊपर ते बोली। भैया भगवान याद कर रहा जो मुरलिया वारे ओ कन्हैया कैसा घोड़ा था वो कुएं में लटका के छोड़ दो। तब तक चुफरिया तो गायब है गई और एक सुंदर नारी वहां में हाय प्रकट है गई। आहा बड़ी सुंदर थी माया रूपी थी और वो नारी अर्जुन लटक रहा अर्जुन से का कह रही है ओ परदेसी सुने। आए पुरुष तू दिखे नामी बड़ा अच्छा लग रहा हूँ वैसे लेकिन तो निकास तो लाऊं अगर मैं इतनी एक बात मान जाए तो। अर्जुन बोला मत ही हर शर्त माने में तैयार मुंह निकाल ले ऊपर देख मुंह निकाल ले आओ वे शर्त फर्ज दे इसका पूरी कर दे ऊपर। क्या कह रही आए पुरुष तू दिखे तो नामी कोई ऊपर लऊ ने कार ब्याह की भरे ले हामी आए मैं दिदम सब तेरे खटके